Assalamualaikum. My name is Dr. Muhammad Abdullah, and the topic of my presentation is respiratory inspection. रेस्पिरेटरी इंस्पेक्शन के अंदर हम क्या करते हैं कि पेशेंट को हाथ लगाए बिना उनकी जस्ट रेस्पिरेटरी सिस्टम को हाथ लगाए बिना हम चेक करते हैं कि वो उनकी किसी किस्म की कोई इशू तो नहीं है। तो हम इंस्पेक्शन करने के लिए हम उसकी एक तो फुट साइड पर जब जाके फ्रंट फुट देखते हैं, सेकंडली उसकी बिहाइंड जाके उनके बैक को देखते हैं। तो हम सबसे पहले फुट से स्टार्ट करेंगे और इंस्पेक्ट करेंगे इनके अंदर किसी किस्म की कोई इनकी डिफॉर्मिटी तो नहीं है, किसी किस्म की इनके टाइप ऑफ रेस्पिरेशन चेक करेंगे। उसके अलावा रेस्पिरेटरी रेट को हम देखेंगे कि रेस्पिरेटरी रेट जो है वो कैसा है, इनकी चेस्ट एक्सपेंशन को देखेंगे, शेप ऑफ चेस्ट को देखेंगे, ठीक है। और इसके अलावा किसी किस्म के पल्सेशन कोई स्कार वगैरह तो नहीं बना हुआ, या अगर कोई किसी किस्म की प्रोमिनेंस अबेन तो नहीं है, ठीक है। तो ये सारी 5-6 चीजें जो है ना हमने एट द टाइम इंस्पेक्ट करनी है कि इनके अंदर किसी किस्म का ऐसा कोई मसला तो नहीं है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं टाइप ऑफ रेस्पिरेशन, रेस्पिरेटरी रेट से। रेस्पिरेटरी रेट जो है हम यहाँ से खड़े होकर नोट कर सकते हैं, लेकिन पेशेंट को हम ये नहीं बताएंगे कि हम उसका रेस्पिरेटरी रेट चेक कर रहे हैं। रेस्पिरेटरी रेट चेक करते हुए हम उसको ये देख सकते हैं कि उसके उनके पल्स के ऊपर हाथ रख के ये नोट कर सकते हैं कि उसे ये महसूस होगा कि हम उसके पल्स को चेक कर रहे हैं। लेकिन हम उसका काउंट करेंगे पर मिनट के हिसाब से उसका रेस्पिरेटरी रेट कितना है। तो मोस्टली जो नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट होता है वो 14 टू 16 ब्रेथ्स पर मिनट होता है। तो उसके अलावा टाइप ऑफ रेस्पिरेशन भी देखते हैं। टाइप ऑफ रेस्पिरेशन जो है मेल के अंदर वो एब्डोमिनोथोरेसिक होता है और नॉर्मली, ठीक है। और जो फीमेल के अंदर होता है वो थ्रेको एब्डोमिनल होता है। और बेबी जो होते हैं उनके अंदर भी जो एब्डोमिनोथोरेसिक होता है। और उसके अलावा हमारे पास एसिडोटिक एसिडोटिक ब्रीथिंग मिल जाती है और काइम स्ट्रोक ब्रीथिंग। एसिडोटिक ब्रीथिंग होती है वो मेटाबॉलिक एसिडोसिस की वजह से रैपिड डीप ब्रीथिंग हो जाती है, और उसकी वजह से जो है ना वो उनकी डीप और बहुत गहरे लंबे सांस लेना स्टार्ट कर देते हैं पेशेंट। और काइम ब्रीथिंग के अंदर क्या होता है कि एक तरह समटाइम्स ओवर वेंटिलेशन हो जाती है पेशेंट के अंदर, और दूसरा उसकी जगह पे समटाइम अपनी हो जाता है, टोटली सिचुएशन ऑफ ब्रीदिंग हो जाती है। तो उसकी वजह से प्रेशर प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड जो है पेशेंट के अंदर इंक्रीज हो जाता है। तो ये भी जो है टाइप ऑफ ब्रीथिंग के अंदर आ जाता है। उसके अलावा हमारे पास आ जाती है इंस्पेक्ट करते हुए हम ये भी देखेंगे कि उसकी चेस्ट शेप कैसी है। चेस्ट शेप जो नॉर्मली होती है वो एलिप्टिकल होती है, और उसका डायमीटर जो होता है वो 5/7 होता है एंटीरियर टू पोस्टीरियर। एंटीरियर टू पोस्टीरियर एंड ट्रांसवर्स जो उसका डायमीटर होता है वो 5/7 होता है। तो और उसके अलावा जो है इसके अलावा हमारे पास आ जाता है कि अगर अब नॉर्मल अब देखें हार्ट साउंड तो उसके अंदर बैरल चेस्ट हो जाती है, जिसे हम पिजन चेस्ट भी कहते हैं। उसके अंदर जो एंटीरियर पोस्टीरियर और ट्रांसवर्स डायमीटर जो होता है वो इक्वल हो जाते हैं, और उसकी वजह से एक बैरल की तरह की चेस्ट बन जाती है। हमारे पास उसके बाद आ जाती है हम ये देखते हैं कि उसके ऊपर उनके चेस्ट के ऊपर किसी किस्म का कोई प्रोमिनेंस तो नहीं है, प्रोमिनेंट वेन तो नहीं है जी। प्रोमिनेंट वेन जो है मोस्टली वो अगर स्पिरिट की वेन के की कोई ऑब्स्ट्रक्शन हुई है तो उसके अंदर हमें प्रोमिनेंस वेन मिल जाती है। और इसके अलावा कोई स्कार्स वगैरह तो नहीं है। स्कार में किसी किस्म का कोई ट्रॉमा हो सकता है, कोई सर्जरी पास में हुई है, या किसी किस्म का ऐसा कोई प्रॉब्लम हुई है जिसकी वजह से उन्हें कट वगैरह लग गया हो, तो उसकी वजह से कोई स्कार हमें मिल सकता है। तो हम प्रॉपर्ली ये देख सकते हैं कि उनकी लेटरल साइड पे इंटीरियर और मतलब इस साइड पे कोई किस्म किस्म का स्कार तो नहीं है, ये भी हो सकता है। उसके अलावा हम ये देखते हैं कि उनके अंदर टाइप ऑफ चेस्ट एक्सपेंशन जो है वो प्रॉपर हो रही है। जो लेफ्ट और राइट जो है उन दोनों साइडों को भी हम कंपेयर करते हैं, और ये देखते हैं कि वो उनकी चेस्ट एक्सपेंशन जो है वो प्रॉपर हो रही है कि नहीं हो रही। मोस्टली हम ये चीज़ें नोट करते हैं। उसके अलावा कोई कुछ होती हैं, और हम भी प्रॉपरली फुट की तरफ इसलिए खड़े होते हैं ताकि हमें कोई अगर साइड से खड़े होकर तो नोट करेंगे, या किसी मतलब प्रॉपरली अच्छी जगह पर खड़े होकर नोट नहीं करेंगे तो हमें ये एक कोई स्मॉल एस्टिमेटेज जो है वो मिस कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर खड़े होकर फुट की साइड से तो हमने इंस्पेक्ट कर लिया कि इनकी चेस्ट शेप जो है और बाकी जो चीज़ें हैं वो प्रॉपरली इनकी ठीक है। तो हम इसके अलावा ये देख सके कि बैक साइड पे भी हमें इंस्पेक्ट करना है।
तो हम इनको मतलब रिक्वेस्ट करेंगे कि वो काइंडली बैठ के मैं दिखा दें। तो हम इसके अलावा हम ये बैक साइड से देख लेंगे, बैक साइड से इंस्पेक्ट करेंगे कि उनके ऊपर किसी किस्म का कुछ स्कार या इस तरह की डिफॉर्मिटी वगैरह प्रेजेंट है या नहीं है। तो ये चीज़ें हम डिफॉर्मिटी के अंदर तो वो भी हमें यहाँ पर नहीं मिली। ठीक है, लेट ऑन प्लीज। हाँ, जस्ट डिफॉर्मिटीज जो है, जस्ट डिफॉर्मिटीज के अंदर हम ये देख सकते हैं कि उनके अंदर किसी मतलब पेक्टस कैरिनेटम या पेक्टस एक्सकेवेटम वगैरह तो नहीं है। पेक्टस कैरिनेटम के अंदर जो है उनके स्टर्नम और उनके जो रिब्स हैं वो जो हैं वो जरा कोई रिब्स जो हैं वो किसी किस्म की यहाँ पर वो तो नहीं हुई, उभरी हुई हैं। ठीक है, एलिवेटेड होती हैं पेक्टस कैरिनेटम के अंदर। और पेक्टस एक्सकेवेटम के अंदर जो रिब्स हैं वो मोस्टली जो है ना वो अंदर की तरफ धंसी होती हैं, और स्टर्नम भी जो है वो दरमियान की तरफ से अंदर की तरफ धंसा होता है। और दूसरा हैरिसन सल्कस होता है। हैरिसन सल्कस के अंदर क्या होता है कि जहाँ पर रिब्स डायाफ्राम के साथ अटैच हो रही होती हैं, वहाँ पर उस जगह से सिर्फ रिब्स जो है ना वो इंटरनल डेविएट हो जाती हैं, और वहाँ पर भी एक ये इस तरह के डिफॉल्ट होती है। ये सारी चीजें जो है एट द टाइम ऑफ इंस्पेक्शन के अंदर पेशेंट के ऊपर चेक कर रहे होते हैं। टॉपिक ऑफ माय प्रेजेंटेशन इज ऑस्कल्टेशन ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम। ऑस्कल्टेशन ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर हम क्या कहते हैं कि हम स्टेथोस्कोप के जरिए पेशेंट को उसकी जो नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स होती हैं उनको ऑस्कल्टेट करते हैं। और उसके अलावा हम जो एडिट साउंड होती हैं उनको ऑस्कल्टेट करते हैं। इसके अलावा हमारे पास आ जाती है वोकल रेजोनेंस वगैरह, वोकल रेजोनेंस पॉइंट टेस्ट है, फोर्स एक्सपायरेटरी टाइम हम चेक करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है टाइप ऑफ ब्रीथिंग के अंदर हमारे पास वेजिकुलर ब्रीथिंग आ जाती है, ब्रोंकियल ब्रीथिंग आ जाती है। तो ये चीज़ जो हम मतलब ऑस्कल्टेशन ऑफ है रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टेथोस्कोप के जरिए हम चेक करते हैं। तो स्टेथोस्कोप के अंदर सबसे पहले ये ईयरपीस होता है, इसे ईयरपीस कहते हैं, जो कानों के अंदर लगाते हैं। ये ट्यूब होती है, और उसके अलावा ये इसके साइड पे बैक साइड पे बेल है, और सामने इसे डायफ्राम कहते हैं, या इसको चेस्ट पीस भी कहते हैं। तो चेस्ट पीस को हम उसके ऊपर रख के उसका डेट करते हैं कि उसके अंदर वो किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम है, हार्ट साउंड या एडिट साउंड, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर साउंड ब्रेथ साउंड होती हैं या एडिट साउंड है वो आ रही है कि नहीं आ रही। तो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि इसके अंदर हम नोट करते हैं कि किस तरह के वो चल रही है। तो हम इसके लिए सबसे पहले हम लेटरल लेटरल एंटीरियर और पोस्टीरियर तीनों साइडों से चेक करते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं फ्रॉम एंटीरियर साइड, एंटीरियर टू लेटरल एंड देन पोस्टीरियर। ठीक है, तो हम यहाँ पर इसके स्टार्ट करेंगे इंटरकोस्टल स्पेसेस के अंदर। यहाँ से फर्स्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस से चल के, ठीक है, यहाँ पर हम सुनते हैं कि बहुत ठीक है। देन उसके सिमेट्रिकली हम लेफ्ट साइड पर भी नोट करेंगे। ठीक है, देन वी विल मूव टू द डाउन। ठीक है, देन उस सिमेट्रिकल इस जगह से हम नोट करेंगे। ठीक है, देन नीचे। ठीक है, तो इंटीरियर साइड के ऊपर हम मोस्टली जो है वो सिक्स इंटरकोस्टल स्पेस तक हम नोट करते हैं। और लेटली हम जो है लेटरल साइड के ऊपर हम देखें तो हम जो है इसके अंदर एक्सिला से चलकर चलकर एट्थ इंटरकोस्टल स्पेस तक हम इसको ऑस्कल्टेट करते हैं। ठीक है, और पोस्टीरियर साइड के ऊपर ऑस्कल्टेट करने के लिए हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, देन अपोजिट साइड के ऊपर चेक करेंगे, देन नीचे उसके। ठीक है,
वेरी गुड। थैंक यू। तो हमने इनका स्टार्टेड किया तो हमारी पोस्टीरियर साइड के ऊपर हम मोस्टली जो है वो हमारे लंग्स जो है वो 11th इंटरकोस्टल 11th रिब तक प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, या 11th इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर। फ्रंट साइड के ऊपर 6th इंटरकोस्टल स्पेस, सेकंड लेफ्ट लेफ्ट साइड पे 8th और बैक साइड के ऊपर 11th इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर। तो जो इसके अंदर हम चीजें जो नोट करते हैं उसके अंदर हमारे नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स होती हैं। ब्रेथ साउंड्स के अंदर हमारे पास आ जाती है वेसिकुलर ब्रीथिंग एंड ब्रोंकियल ब्रीथिंग। तो और थर्ड वन है ब्रोंकियो वेसिकुलर ब्रीथिंग। तो जो होती है वेसिकुलर ब्रीथिंग जो होती है उसके अंदर क्या आती है, इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन के ऊपर दोनों बराबर इक्वली लाउड होते हैं दोनों। और एक्सपायरेशन के अंदर जो है वो एक्सपायरेशन के अंदर जो है वेसिकुलर के अंदर एक्सपायरेशन के अंदर 1/3 ऑफ एक्सपायरेशन जो है वो हमें सिर्फ सुनाई देती है। इसके अंदर इसके अंदर पॉज नहीं होता, ठीक है, और ये रस्टलिंग साउंड की तरह हमें सुनाई देती है। उसके अलावा हमारे ब्रोंकियल ब्रीथिंग आ जाती है। ब्रोंकियल ब्रीथिंग के अंदर क्या आता है कि जो पेशेंट के अंदर जो मतलब इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन इक्वली लाउड होते हैं, ठीक है, और इक्वली लाउड होते हैं। और इनके अंदर जो पॉज है वो डेफिनेट पॉज प्रेजेंट होता है। उसके अलावा ये ब्लोइंग साउंड की तरह हम सुना लेते हैं। और ये ट्रेकिया के ऊपर यहाँ पर ट्रेकिया के ऊपर अगर हम इसको उसका ट्रीट करेंगे तो हमें ये ब्रोंकियल ब्रीथिंग जो है वो सुनाई दे जाएगी, ठीक है। तो इस तरह करके हम ये हमारी ऑस्कल्टेशन इस चीज़ों की इनकी चीज़ों की प्रेजेंट है। इसके अलावा हम ये नोट करते हैं कि पेशेंट के अंदर जब हम ऑस्कल्टेट कर रहे हो तो हमें उसके अलावा एडिट साउंड्स को भी देखते हैं। एडिट साउंड्स के अंदर रोंकाई स्ट्राइडर है और कैपिटेशन वगैरह तो प्रेजेंट नहीं है। और जो होती है ये मतलब ये जो है सब नॉर्मल आर्ट साउंड हैं, ठीक है, या एडिट आर्ट साउंड हैं जो ब्रीथिंग साउंड्स है। तो ब्रीथिंग साउंड्स के अंदर ये हम चीज़ें जो है ना वो कंटिन्यूस म्यूजिकल साउंड हो सकती है, वो मतलब रस्टिंग या स्क्रैची साउंड हो सकती है, जैसे फ्लोरल लब के अंदर स्क्रैची साउंड होती है। तो ये चीज़ें जो हमने देखनी है। उसके अलावा हम स्टेट करते हुए पेशेंट को ये कहेंगे फोर्स एक्सपायरेटरी टेस्ट टाइम होता है तो वो हमने नोट करना था। फोर्स एक्सपायरेटरी टाइम के अंदर पेशेंट को हम ये कहेंगे कि वो फ्री इनहेल करेगा, देन उसके बाद एक्सपायर करेगा, ठीक है। तो जब एक्सपायर करेगा तो हम ये टाइम नोट कर लेंगे। तो जो नॉर्मल टाइम होता है वो 4 सेकंड्स होते हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं कि इनके अंदर नॉर्मल कितना प्रेजेंट है, ठीक है। सांस लें प्रॉपर, इनहेल करें, ठीक है, देन छोड़ दें सांस को, ठीक है। तो जो इसके अंदर जो है वो मोस्टली क्योंकि ये इनको किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इनके अंदर जो एक्सपायरेटरी वो प्रॉपर है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास प्रेजेंट होते हैं कॉइन टेस्ट हम करते हैं। कॉइन टेस्ट के लिए हमें बैक से 2 कॉइन लेकर कोई पर्सन जो है वो बैक साइड से एक कॉइन को उनकी चेस्ट के ऊपर बैक साइड पे रख के दूसरी कॉइन से हिट करेंगे, देन उसकी साउंड हम फ्रंट की तरफ नोट करेंगे विद उसका ट्रेट करेंगे विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप। और हमें अगर वो इसके अंदर जो है वो रेजोनेंट है तो देन इट्स नॉर्मल, ठीक है। और समटाइम्स जो है वो फाइब्रोसिस के अंदर फाइब्रोसिस आती है तो उसकी वजह से हमें हाइपर रेजोनेंट मतलब रेजोनेंट साउंड सुनाई देती है। और समटाइम्स जो है वो साउंड जो है वो डल हो जाती हैं, जैसे मतलब है कि अगर कहीं पर फ्यूजन हुई है या मतलब वहाँ पर कोई सिक्रीशंस वगैरह प्रेजेंट है तो उसकी वजह से हमें जो साउंड वो डल सुनाई देंगे। उसके अलावा हम स्कल्टेट करते हुए ये देखते हैं कि कोई सक्सेशन स्प्लैश वगैरह अगर पेशेंट के मतलब ये पेट के अंदर पानी वगैरह होगा, ठीक है, या स्टमक फॉर एग्जांपल या कोई ऐसी ऑर्गन जिसके अंदर अगर पानी वगैरह काफ़ी ज़्यादा इकट्ठा हो गया हो तो उसके अंदर अगर हम पेशेंट को थोड़ा सा हिलाएंगे और उसके बाद उसका ट्रीट करेंगे तो हमें प्रॉपरली एक स्प्लैश की तरह जैसे पानी हिल रहा होता है तो उस तरह प्रॉपर हमें स्प्लैश मिलेगा।
तो ये सारी चीज़ें जो है एट द सेम टाइम हम नोट कर रहे थे पेशेंट के अंदर एक्सप्लॉइटेशन करते हुए। तो ये मेरा टोटल टॉपिक था। थैंक यू वेरी मच सर।